हेलो गाइज, ये लड़का अपने आईफोन को एयरप्लेन की विंडो के अंदर ले जाता है और वहाँ से खिड़की को नीचे कर देता है और वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन कर देता है और वो वीडियो बनाता है। और ये लड़का देख रहा है कि ये भी एयरप्लेन की विंडो में ले जाकर वीडियो बनाएंगे। ये लड़का वहाँ एयरप्लेन के विंडो के अंदर फ़ोन लगा देता है और आईफोन और अपना विंडो नीचे कर और अपना वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन कर देता है। ये भी इसका वीडियो रिकॉर्डिंग करना चाहता है। इसने वीडियो रिकॉर्डिंग वहाँ से एयरप्लेन को उड़ी वहाँ से लेकर लास्ट तक जहाँ तक एयरप्लेन जाएगी वहाँ तक का वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन करता है। अमेजिंग वीडियो, सब्सक्राइब करना।